नमस्ते। आज हम डिजिटल ऑटो स्विच को MK1 टाइप ड्यूअल स्टार्टर का कनेक्शन डायग्राम देखेंगे। डिजिटल ऑटो स्विच ये स्टार डेल्टा वाला मॉडल है। इसके साथ आपको ये वॉल माउंट, ये पैनल माउंट क्लैंप मिल जाएगा, ये एक वॉल माउंट क्लैंप मिल जाएगा और 3 सिटी कॉइल मिल जाएगी। हमारे पास अभी 3 फेज़ का सेमी ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर है MK1 सीरीज़ का, जैसे LNT टाइप आते हैं और दूसरे मैन्युफैक्चरर्स के आते हैं। इसमें हम सेमी ऑटोमेटिक डिजिटल ऑटो स्विच हम लगाएंगे। इसमें 7 तार वाला सिस्टम है। यहाँ पे 3 फेज़ आ जाएगा, R फेज़, Y फेज़, B फेज़ सप्लाई का। फिर हम ये मेन कॉन्टेक्टर के 9 वोल्ट कॉइल और यहाँ पे इसको सीरीज़ में लगाएंगे, और जो S1 S2 है वो रिले के ऑन बटन के अक्रॉस लगा देंगे, और बाकी के जो आखिरी कनेक्शंस है वहाँ पे सिटी कॉइल्स लगेंगी। तो हम इसका कनेक्शन शुरू करते हैं। R फेज़ को हम पिन नंबर 1 में कनेक्ट कर लेते हैं। तो पीली एक तार ले लेते हैं और पिन नंबर 2 में से हम Y फेज़ सप्लाई में कनेक्ट कर देते हैं। इसको फ्यूज़ की तार के साथ जॉइंट कर देते हैं सप्लाई की, और स्टार्टर के सप्लाई में दे देते हैं। रिले की Y फेज़ में से ऑटो स्विच का Y फेज़ में अब एक ब्लू तार ले लेते हैं। इसको ऑटो स्विच की सप्लाई की ब्लू फेज़ में लगा देते हैं। और जो फ्यूज़ में से मेन सप्लाई आ रही है उसके साथ कनेक्ट करके स्टार्टर की सप्लाई में दे देते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे R फेज़ में से ऑटो स्विच की R फेज़, Y फेज़ में से ऑटो स्विच की Y फेज़ और B फेज़ में से ऑटो स्विच की B फेज़ में कनेक्ट कर दिया है। अब हम स्टार्टर में
यहाँ पे जो 9 वोल्ट कॉइल है और यहाँ से एक यहाँ पे तार जा रही होगी, वो एक हम निकाल देते हैं। ये तार आप निकाल दीजिए, ये वाली तार जो यहाँ से यहाँ पे गई हुई थी, इसकी अब ज़रूरत नहीं रहेगी, आप इसको निकाल के रख दीजिए। अभी हम ऑटो स्विच की पिन नंबर 4 में से ये जो अभी हमने कोयल में से तार निकाली थी वहाँ पे लगा देते हैं। ऑटो स्विच की पिन नंबर 4 में से यहाँ पे कोयल में अब ऑटो स्विच की पिन नंबर 5 में से जो हमने यहाँ से तार निकाली थी उसके साथ ज्वाइंट कर देंगे। जो दूसरी तार लगेली है उसके साथ ठीक से इसको लपेट के इसको अंदर लगा देते हैं वापस, ताकि दोनों तार ठीक से जॉइंट हो जाए। ठीक है, तो हम देख लेते हैं। जो ये पिन नंबर 4 है इसकी तार यहाँ पे गई और पिन नंबर 5 है उसकी तार हमने यहाँ पे डाली। पिन नंबर 6 में से रिले की जो रिले की पिन नंबर 93 में डालना है। हमने पिन नंबर 6 में से यहाँ पे रिले की 93 नंबर की पिन में डाली है। और जो पिन नंबर 7 है वहाँ पे हम रिले की 94 नंबर की पिन में डालेंगे, यहाँ पर जो सबसे पहले पिन होती है वहाँ पे।
यहाँ पर ध्यान से लगाइए, पहले से 2 तार होगी, थोड़ी सी जगह में आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो हमने 6 नंबर में से 93 नंबर की पिन में और 7 नंबर में से रिले की 94 नंबर की पिन में कनेक्ट कर दिया है। इस वायर को थोड़ा सही कर देते हैं। अब स्टार्टर के अंदर का वायरिंग ख़त्म हो गया। अब एम्पियर मेजरमेंट करने के लिए हम सिटी कॉइल्स लगा देंगे। सबसे पहले आर फेस की सिटी कॉइल लगाते हैं, और सिटी कॉइल लगाने से पहले आप ये जो सिटी कॉइल का स्ट्रेट वायर है उसको हमेशा ट्विस्ट कर लीजिए इस तरीके से, इससे आपको एक्यूरेसी अच्छा मिलेगा। सिटी कॉइल की एक आर फेस की तार को यहाँ पे लगा दीजिए। इसको अभी यूज़ मत करिए, इसको आखिर में लगाएंगे। ये आर फेस की तार को इसमें से पास कर दीजिए। अभी हम वाई फेस की सिटी कॉइल को लगा देते हैं। इसकी भी तारों को थोड़ा ट्विस्ट कर देते हैं। और आर फेस की तार को इसमें से पास कर लेते हैं। अब बी फेस को सिटी कॉइल पे लगा देते हैं। इसकी भी तारों को थोड़ा ट्विस्ट कर लेते हैं। तो ये बी फेस की सिटी कॉइल कनेक्ट हो गई। अब जो तीनों फेस की सिटी कॉइल की एक एक काली तार बची है, वो तीनों तारों को हम जॉइंट कर लेते हैं। जो तीनों फेस की सिटी कॉइल्स की काली तार बची है, उन तीनों को साथ में जॉइंट कर लीजिए और इसको 11 नंबर की पिन में तीनों के जॉइंट्स को लगा दीजिए। ठीक है। तो पिन नंबर 8 में आर फेस की सिटी कॉइल की एक तार, पिन नंबर 9 में बी फेस की वाई फेस की सिटी कॉइल का एक तार, पिन नंबर 10 में बी फेस की सिटी कॉइल का एक तार
और 11 नंबर की पिन में तीनों सिटी कॉल की जो एक एक तार काली तार बची है इसको यहाँ पे लगा दीजिए। ये हमारा स्टार्टर के साथ वायरिंग कंप्लीट हो गया। अब इसका वॉल माउंट क्लैंप लगाते हैं। अभी आप देख पाओगे कि यहाँ पे 2 होल आया है, वो 2 होल के ऊपर आप ये फिक्सर को मैच कर देना है और उसके स्टार्टर आपको यूनिट के साथ स्क्रू मिल जाएगा, वो दोनों स्क्रू को लगा दीजिए। इसको ठीक से मैच करके लगा दीजिए। अगर आपसे ये स्क्रू मिसप्लेस हो गए हैं तो छोटे छोटे दूसरे स्क्रू इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत लंबे स्क्रू इस्तेमाल मत करिए। और यहाँ पे 2 स्क्रू को आप टाइट कर दीजिए ताकि आपका ऑटो स्विच एकदम फिक्स हो जाएगा। अभी हमारा सेमी ऑटोमेटिक डेल्टा स्टार्टर के साथ इस तरीके से डायग्राम कंप्लीट हो गया है। अभी हम दूसरे वीडियो में इसका कैसे सेटिंग करते हैं, कैसे इस्तेमाल होगा वो देखेंगे। थैंक यू।